चाहे खांसी कैसी भी हो या हो गले में खिचखिच, शरमाइयों की औषधि बच्चे और बुजुर्गों दोनों के लिए है लाभकारी, जो करे ठीक आपकी खांसी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। कोल्टीना सिरप बना है 17 आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से, जो सर्दी गले की खराश में दे आराम। वासा एक्स कफ सिरप आपको गले में दर्द, खांसी, बुखार और जुकाम से दे तुरंत आराम और करता है आपके श्वास मार्ग को साफ। अब लीजिए खुलकर सांस। वासा एक्स उपलब्ध है शुगर फ्री में भी। शर्माइयों के साथ कहो खांसी और जुकाम को अलविदा पूरी फुर्ती के साथ।